दादी गुस्से में एक अंडा ऊंचे पुल से नीचे फेंक देती है। अंडा गिरते गिरते लुढ़कता है और एक मगरमच्छ वाले तालाब के किनारे जा रुकता है। मगरमच्छ उस अंडे को खाने ही वाला होता है। तभी आसमान से एक कौवा उड़कर आता है और मगरमच्छ से वह अंडा छीन ले जाता है। कौवा दया दिखाता है और उस अंडे को अपने घोंसले में ले जाकर रख देता है, जहां उसका अपना एक अंडा भी पहले से होता है। कौवा पूरी लगन से दोनों अंडों का ख्याल रखता है। समय बीता है। कौवे के अंडे से एक छोटा कौवे का बच्चा निकल आता है, लेकिन दूसरा अंडा वैसा ही पड़ा रहता है। कौवा बहुत परेशान हो जाता है। फिर एक दिन वह अंडा भी फूट जाता है और उसमें से एक चमकता हुआ सुनहरा बेबी डायनासोर निकलता है। लेकिन अचानक कौवा रोने लगता है, क्योंकि किसी ने एक भी